स्मार्ट फर्नेस 5 टन का है, आप देख सकते हैं। ये 5 टन का फर्नेस है। ऊपर वाला रूफ है, रूफ ओपन हो जाता है और क्लोज हो जाता है। और ये हमारा आपका चार्जिंग हो रहा है मैग्नेट के थ्रू। मैग्नेट पे चार्जिंग हो जाएगा फिर आपको ये आपका पैनल बोर्ड है। ये GA डैनिली का है। और ये हमारा रूफ ओपन करने का ये आपका है। रोज से रूफ ओपन होगा, इससे करके आप रूफ ओपन कर सकते हैं। वो बाहर आपका रुक जाएगा, ओपन कर सकते हैं। ये आर्क फर्नेस में रॉ मटेरियल है। ये आपका आयरन ओर है, ये लाइम स्टोन है, ये आपका इधर मैग्नीज है, ये मैग्नीज हमारा है, ये सिलिकन है, ये हमारा एल्युमिनियम है, लो कास्ट हुआ, ये हमारा रंग मास पड़ा हुआ है, ये डोलोफाइट है, ये देखिए आपका डोलोफाइट है। और आप देखिए हमारा पैनल, अंदर का पैनल देखिए, ये पैनल बोर्ड है। ये हमारा पैनल बोर्ड यहाँ पे है, जो कि विंच मोटर का हमारा काम करता है। ठीक है, इधर हम जाते हैं, इसका ट्रांसफार्मर हम देखते हैं ट्रांसफार्मर कितना किलोवाट का है। ये हमारा ट्रांसफार्मर है। ये ट्रांसफार्मर आपका 2500 किलो वोल्ट एम्पियर का है आपका। ये हमारा ट्रांसफार्मर है। ये हमारा आपका, ये देख लीजिए, ये आपका ट्रॉली है। इससे हमारा ट्रॉली डबल करके रखा हुआ है। ये ट्रॉली है। ये ट्रॉली जो है आपका पावर ऑन ऑफ करने का काम आता है। और हमारा ये आपका देखिए कनेक्शन थ्रू वो आपका फर्नेस में कनेक्शन किया गया है। ये हम यहाँ से हमारा इनपुट होता है फर्नेस के लिए, और आउटपुट मेरा वोल्टेज है 6.6 किलो वोल्ट इनपुट है। और वो आउटपुट आपका 150 का है, 300 का वो आपका आउटपुट है। 250, इधर 250 का। ये देखिए, ये हमारा मेपल लिमिटेड देख सकते हैं, हमारा टुल्लू पंप है। ये हमारा मोटर है। जी मैं तो बता रहा, मैं अपना वेट करने जा रहा हूँ। तो मेरा वेट कितना है मैं देखता हूँ। ये मेरा वेट है आपका 464 kg 200 ग्राम। ट्रॉली है जो कि हम इसे यूज़ करते हैं। टेम्परेचर टी पे जो हम इसका टेम्परेचर मेज़र करते हैं। ये हमारा इलेक्ट्रोड लगाने की सुविधा है, इस इलेक्ट्रोड लगाया जाता है। अभी क्लोज हो गया। क्लोज करने के बाद अप एंड डाउन किया जाएगा। इससे हमारा फर्नेस स्टार्ट हो रहा है। ये फर्नेस स्टार्ट हो गया।
मोल्ड में हमारा ये सारा साइड रन पोस्टर का मोल्ड है। इसमें साइड रन पोस्टर का मोल्ड, इसमें फिर आपका मेटल का कोड किया जाएगा। ये आपका कोड एक दिख रहा है, इसका काम हो रहा है। ये हमारा चल रहा है, ये हमारा लैडल है। तो मैं आपको बता दूं कि ये हमारा टॉप जो ये टिप का प्रिपरेशन हो रहा है, ये हमारा टॉप बनाया जा रहा है। रूफ हमारा बनाया जा रहा है। ये रूफ, इसको फर्नेस रूफ बोला जाता है। फर्नेस रूफ, इसका फर्नेस ब्रिक्स रूफ ब्रिक्स है। फर्नेस रूफ ब्रिक्स में बनाया जाएगा। रूफ ब्रिक्स जब रूफ बन जाएगा तो आपका रूफ फर्नेस में लगेगा। हमारा फर्नेस है, हमारा आपका फर्नेस टॉप है, इसको रूफ बोला जाता है। देखिए लैडल प्रीहीट होने का प्रोसेस है, ये हमारा लैडल होता है।